नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ अंगूर की जेली की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने पहले पानी में सोडा से अंगूर को अच्छी तरीके से धो लिया है। आजकल के अंगूर पर बहुत ही ज़्यादा केमिकल का छिड़काव आता है, इसलिए इसको धोना बहुत ज़रूरी है। सोडा वाले पानी में थोड़ी देर अंगूर को रख देने से इसके सारे पेस्टिसाइड निकल जाते हैं और ये पूरी तरह से साफ़ हो जाता है। अब मैंने इसको पीस लिया है और इसका सारा पल्प हटा दिया है और सिर्फ जूस मैंने रखा है। अब इस जूस से मैं रेसिपी बनाऊंगी अपनी। ये देखिए, सारा पल्प और छिलका मैंने हटा लिया है और ये सिर्फ बच गया है इसका जूस, अंगूर का जूस। अब हम इसकी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस को कम आंच पे हमने कर लिया है। इसमें आधी कटोरी चीनी डाली है। 250 ग्राम अंगूर में आधी कटोरी चीनी आप डालेंगे और उसको कम आंच पे धीरे धीरे चलाएंगे। और इसमें थोड़ा सा हमने नमक डाला है, थोड़ा सा नमक डालना ज़रूरी है। अब इसको कम आंच पे पकाते रहेंगे। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो ये रेसिपी आप ज़रूर बना के रखिएगा, उन्हें बहुत ही पसंद आता है। मेरे पोते को भी ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद है, वो इसे बहुत ही अच्छे तरीके से खाता है। मैं हमेशा उसी के लिए ये रेसिपी बनाती हूँ। और देखिए, आधा नींबू का रस मैंने इसमें डाल लिया है और इसको चलाएंगे। चलाते चलाते गाढ़ा होने के बाद इस तरीके से ये जेली के फॉर्म में आ जाएगा और इसे छोटे बच्चे बहुत ही आनंद के साथ खाते हैं। मेरे पोते का ये फेवरेट रेसिपी है, आप भी इसे ज़रूर बना कर देखिएगा। ये देखिए, थोड़ी देर से फ्रिज में आप डाल देंगे तो पूरी तरह से जम जाएगा। किसी भी इसमें किसी भी अन्य चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है।